कंसिडर दैट वी हैव टू लर्न फ्रॉम ऑल द सेंसेस, जितने भी हमारे सेंसेस है, मतलब आंखों से देखना, कानों से सुनना, ये सारी चीजें आपके लर्निंग एक्सपीरियंस में क्या होनी चाहिए, इन्वॉल्व होनी चाहिए. सो योर लर्निंग विल बी इम्प्रूव्ड, आपका लर्निंग का जो है वो लॉन्ग लास्टिंग उसका इफेक्ट जो है उसमें रहेगा. सो मेक श्योर व्हेन आई आस्क यू टू राइट सम नोट्स और सम डेफिनेशंस व्हिच आर इम्पोर्टेंट, तो वहां पर आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है. एज सून एज यू डन राइटिंग यू इमीडिएटली अनम्यूट यूरसेल्फ and tell us in the class ki hamara likh ke ho gaya hai kar, so that other students won't waste their time. Is that clear everyone? Yes, definitely we are going to write some one line or two line. So there are some certain students are there who are giving reply, but what about the others? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, only 14 students and give a reply. What about others? So if you are listening, make sure you be present in the class. Okay, not by considering that ki hum online hai, matlab hum lecture attend kar rahe, aisa nahi hai. You have to learn in that particular 1 hour whatever you are spending together. Okay, so I hope you all are ready now. Perfect. Should we start with the today's session? It's about chapter 3, electromagnetic induction. In this chapter we are going to learn about the electricity and magnetic field both combined together. So what are those principles which are coming in the new field of electromagnetic induction, where we have to consider about the electrical parameters as well as magnetic parameters, and how they are useful for making our life easier. So in the first point we are going to learn about the Faraday's first and second law and Lenz's law. Now these laws are very important, on which the most of the electrical devices which are using electromagnetic induction are running, and they are, we can say, the basic of electromagnetic induction. Now whenever we experience something in our life, that particular experience can lead to a next level of innovation or next level of experimentation. So for example, Faraday was a scientist who discovered this concept called as electromagnetic induction, and how he discovered that what we are going to learn today. Now second point we are going to learn is dynamically and statically induced EMF. Like in the first chapter we have talked about EMF, electromotive force. But students, have you ever think ki wo EMF banta kaise, how the EMF is actually generated? So that is what we are going to learn today. What do you mean by statically induced EMF and dynamically induced EMF? Now in this particular topic we are going to combine both magnetic field, its effect, its parameter, its property, as well as electrical parameters. Okay, then we have concept of self-inductance and mutual inductance, and that self-inductance and mutual inductance is again a bifurcation of statically induced EMF, and this particular concept has some numericals. They are simple numericals. There is a formula, there is a units, there is a numbers. You have to convert those numbers into the same unit, and then you have to use those numbers in the formula and you will be getting the answer. Now next is rise and fall of current in the RL circuit and the time constant. Yes, every circuit we cannot say that it will be having only R or only L or only C. Now what do you mean by R, L and C? R for resistance, L for inductance, and C for capacitance. So it is not always possible ki hamara jo circuit hai wo pure inductive circuit rahega ya hamara pure capacitive circuit rahega ya fir hamara pure resistive circuit rahega. So there is a combination of R and L, and because in first point you have learned about the Lenz's law, you are going to experience some rise and fall of current in RL circuit. So how exactly this fall and rise took a time, and how exactly this time constant concept plays a role in electrical engineering. So ye sari cheeze hame isme samajhni hai. Also I will be explaining you about a small part or small introduction of a concept called integration. Now because integration is an integral part of this particular phenomena, so integration ke bare mein bhi hum thoda sa janenge isme. So next point is eddy current loss. What exactly the eddy current loss is, what we are going to learn, how this eddy current loss is prevented or minimized, because the first law, Faraday's first law and second law, will be applicable for all magnetic material and for all electric material. So according to that,
how eddy current loss is actually making some trouble in our electrical machines. तो ये सारी चीजें हमें इस फिफ्थ पॉइंट में देखनी है. एंड लास्ट वन, एनर्जी स्टोर्ड इन अ मैग्नेटिक फील्ड. नाउ यू माइट बी नोइंग दैट इलेक्ट्रिसिटी इज स्टोर्ड इन द बैटरीज, राइट, इन द केमिकल स्टोरेज. बट हाउ मैग्नेटिक फील्ड इज ऑल्सो स्टोरिंग द इलेक्ट्रिसिटी, हाउ एनर्जी इज बेसिकली स्टोर्ड इन द मैग्नेटिक फील्ड एंड हाउ वी आर कैलकुलेटिंग दैट. बिकॉज यू नो दैट इफ इट इज स्टोरिंग द एनर्जी, it means it has already consumed the energy. Do you agree with me? Just type yes in the chat box. If someone is storing the energy, it means he is already consuming the energy. Perfect, perfect. So now moving ahead with this first point, that is, what do you mean by Faraday's law? So Faraday's law was discovered when there was an experience of galvanometer movement which is connected to the coil, and the coil was stationary, but the magnet around it was moved because of some some activity. जैसे अभी आपने घर पे बहुत सारा क्या बोलते हैं मराठीत म्हणतात ना, पसारा करून ठेवलाय सगळा, तसं ते सायंटिस्टच्या टेबलवर पसारा करून ठेवला होता सगळा. मॅग्नेट होते, इक्विपमेंट होते, कनेक्शन होत, कॉइल होत, मग तो कधीतरी ते सगळं आवरायला गेला किंवा काहीतरी करायला गेला असेल. सो दॅट मॅग्नेट ही मूव्ह from that place, and while moving that magnet there was a nearby coil, and with the coil was connected to galvanometer. So now once he was moved that magnet, he seen that galvanometer just deflected. Okay, the galvanometer ka deflection hua aur us samay pe hi usne wo kya kiya tha, magnet wahan se uthaya tha. So he was shocked ki ye aisa kaise ho sakta hai, and this is how this phenomena came into picture. कि अगर आपका मैग्नेटिक फील्ड आपके स्टेशनरी कॉइल से अगर रिलेटिव मोशन करता है तो वहां पर ईएमएफ जो है वो प्रोड्यूस होता है. नाउ दिस डिपेंड ऑन द कॉइल का साइज क्या है, मैग्नेटिक फील्ड का साइज क्या है, इन दोनों में कितना डिस्टेंस है, ये सारी चीजें हम क्या करते हैं, ये पर्टिकुलर लॉ को जब अप्लाई करते हैं तब डिसाइड करते हैं. बट द लॉ व्हाट लॉस इज व्हाट, कि अगर मैग्नेटिक फील्ड का मूवमेंट है तो वहां पे ईएमएफ प्रोड्यूस होगा. और इसका अपोजिट लॉ क्या कहता है, विल सी इन द नेक्स्ट स्लाइड. बट हैव यू कंसीडर दिस पर्टिकुलर कंसेप्ट इंटरेस्टिंग. मैग्नेट अगर आपने कॉइल के साथ मूव किया तो कॉइल में इलेक्ट्रिसिटी ईएमएफ जो है वो प्रोड्यूस होता है. डू यू थिंक दिस कंसेप्ट इज इंटरेस्टिंग? परफेक्ट, परफेक्ट, यस. सो मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, दीज आर द लॉज विच यू हैव टू राइट डाउन. व्हेनेवर द मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक with a circuit changes, an EMF is always induced in it. This is the first law. Write down, everyone, write down the first law. Whenever the magnetic flux linked with a circuit changes, an EMF is always induced in it. Now यहाँ पे वो बार मैग्नेट जो था पहले वाला, उसको क्या नाम दिया है, मैग्नेटिक फ्लक्स. Why magnetic flux? Because the magnetic field can be either generated by that bar magnet or it can be generated with the help of electromagnet. Okay, so वो दोनों चीजें क्या प्रोड्यूस करती है, मैग्नेटिक फ्लक्स ही प्रोड्यूस करती है. ओके, सेकेंड लॉ क्या बोलता है, द मैग्नीट्यूड ऑफ द इंड्यूस्ड ईएमएफ, मैग्नीट्यूड ऑफ द इंड्यूस्ड ईएमएफ इज इक्वल टू द रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज. इट मीन्स कि अगर हमें वो इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना इंड्यूस हुआ है ये अगर पता करना है तो हमें रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज पता करना होगा. रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय रेट ऑफ फ्लक्स, रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज? कैन एनीवन जस्ट टेल मी, एनीवन जस्ट अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल मी हाउ यू विल अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट ऑफ रेट ऑफ चेंज ऑफ समथिंग और रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज? एनीवन, मैं ऑडिबल टू यू? हेलो, यस सर. हाँ, तो बताओ रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज का मीनिंग क्या है आपके हिसाब, व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट? नो वन? ओके, सो रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज इज, किसी ने जवाब दिया है, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंजिंग इन ईच इंस्टेंट, द अमाउंट ऑफ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स लिंकेज. नो, बट व्हाट डू यू मीन बाय रेट? रेट इज समथिंग लाइक, से फॉर एग्जाम्पल यू आर इन द व्हीकल, सो व्हीकल इज अबाउट टू ट्रेवल अ डिस्टेंस ऑफ से 100 किलोमीटर्स. Okay, now while traveling 100 kilometers, it is not that we are always running at the 80 speed or 60 speed or 100 ka speed. You got my point? So
समटाइम्स बीच में कुछ स्पीड ब्रेकर आएगा, समटाइम्स बीच में कोई गाय भैंस आएगा, वॉट एवर एक्स वाई जेड थिंग हैपन, एंड वी आर चेंजिंग द स्पीड ऑफ वेरिंग फ्रीक्वेंसी, नॉट फ्रीक्वेंसी बट इट इज लाइक वी आर हैविंग अ वेरिएशन इन द मैग्नेटिक फील्ड विच इज कनेक्टेड और विच इज कमिंग नियर टू द व्हाट वी कैन से दैट कंडक्टर और द कॉइल. ओके, सो एंड ये कितने फास्ट हो रहा है या इसका ड्यूरेशन कैसे चेंज हो रहा है, तो ये सारी चीजें जो है वो हमें इस रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज को आइडेंटिफाई करने के लिए इम्पोर्टेंट है. तो आई होप आपके वो दोनों लॉज जो है वो लिख के हो गए हैं. यस यस सर, परफेक्ट परफेक्ट. ये काफी इम्पोर्टेंट दोनों लॉ है. इसके बाद इसका एक डेरिवेशन मतलब एक इक्वेशन भी है, वो भी हम देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में. सो नाउ द ईएमएफ व्हिच इज इंड्यूस्ड इन अ कंडक्टर ड्यू टू द चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोपोर्शनल टू द रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स. नाउ फाइ इज व्हाट वी कॉल इट एज अ फ्लक्स, एज यू ऑल नो, यू हैव सॉल्व सम न्यूमेरिकल्स ऑल्सो. नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द फ्लक्स, मैक्सिमम फ्लक्स कितना था, मिनिमम फ्लक्स कितना था, और मैक्सिमम फ्लक्स से मिनिमम फ्लक्स तक जाने के लिए उसे कितना टाइम लगा. आर यू विद मी? सो इफ वी गेट दैट वैल्यू ऑफ दैट रेशियो, देन we will be getting a value of our EMF or induced EMF. So write down this statement which is shown to you in the red color and this formula E is equal to d phi by dt. Now in earlier case yahan pe dekho hum movement kis tarah se consider kar rahe hain. Can anyone tell me in by unmuting themselves, ye jo movement hai wo kis tarah ki movement hai, ye aise aise movement ho rahi hai na, use kya bolenge? Yeah, it is a linear movement. Ye linear movement hai, ek line mein wo jo magnet hai wo aage piche हो रहा है, बट यहाँ पे क्या दिखा रहे हैं, रोटेटिंग मैग्नेट. तो इट इज लाइक रोटेटिंग लाइक दिस, तो पॉइंटर के साथ भी मूव हो रहा है. कैन यू सी दैट? ओके, तो इस तरह से मैग्नेट क्या होगा, रोटेट होगा. अभी मैग्नेट के इस साइड पे नॉर्थ पोल है, यहाँ पर नॉर्थ पोल है एंड यहाँ पर साउथ पोल है. तो जैसे ही ये मैग्नेट रोटेट हो जाएगा, व्हाट विल हैपन, जैसे ही ये मैग्नेट जो है वो रोटेट हो जाएगा तो क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा. बट उसके पहले क्या होगा, जो इसके सामने साउथ पोल है ये कॉइल के, वो साउथ पोल अभी रिप्लेस करेगा नॉर्थ पोल. राइट? आर यू विद मी एवरीवन? परफेक्ट. तो अभी साउथ पोल के लिए इसका 100% नियरनेस था, क्लोजनेस था, बराबर. डू यू थिंक दैट साउथ पोल वॉज वेरी क्लोज टू दिस कॉइल राइट नाउ? और जैसे ही वो रोटेट हो गया तो यह रोटेट होने का कुछ स्पीड रहेगा, इसे कुछ टाइम लगेगा ना ये साउथ पोल को यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक पहुंचने के लिए. तो जो हम टाइम की बात कर रहे हैं ना, वो हम इस टाइम की बात कर रहे हैं कि ये अगर मैग्नेटिक, मैं आपको कैसे दिखाऊं, आई डोंट नो वेदर यू आर गेटिंग दिस और नॉट. एवरीवन जस्ट टर्न ऑन योर कैमरा, लेट मी सी योर फेसेस एवरीवन. तो आपको समझेगा ना, तो आप जस्ट नॉड करना तो क्या मुझे समझेगा, कि नहीं तो मैं और आपको एग्जाम्पल दूंगा, आप और बोर हो जाओगे, वो मेरे को नहीं चाहिए. सो नाउ दिस इज योर बार मैग्नेट, ये समझो आपका बार मैग्नेट है, या फिर इसको लेते हैं हम, ये पेन को लेते हैं, ये आपका मैग्नेट है. इसको अगर मैंने क्या किया, रोटेट किया लाइक दिस, तो ये रोटेट होने को कितना समय लगा, जितना भी समय लगा इसको रोटेट होने के लिए, वो हम टाइम कंसिडर करते हैं हमारे स्लाइड में जो दिया है टाइम, वो बिकॉज ऑफ दिस मूवमेंट व्हाट हैपन, नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल ये दोनों अपनी अपनी जगह क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं. इट मींस द अमाउंट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स व्हिच इज प्रोड्यूस्ड बाय दिस मैग्नेट इज चेंज बाय सर्टन अमाउंट ऑफ टाइम. ओके, एंड दैट टाइम इज व्हाट वी आर लुकिंग फॉर. ओके, नाउ इफ वी चेंज दिस रोटेटिंग मैग्नेटिक स्पीड, अगर ये रोटेटिंग मैग्नेटिक का स्पीड हमने क्या किया, चेंज किया, तो उसका इफेक्ट क्या होगा, टाइम बढ़ेगा या कम होगा? टाइप द आंसर इन द चैट बॉक्स. इफ वी डबल द स्पीड ऑफ रोटेशन, व्हाट विल हैपन, टाइम विल डिक्रीज. यस, इफ टाइम विल डिक्रीज, व्हाट विल हैपन टू द रेशियो, टाइम कहाँ पे है, क्योंकि डिनोमिनेटर में है, राइट? अगर टाइम का वैल्यू कम हो गया तो इसका वैल्यू का जो रेशियो बनेगा वो रेशियो कम रहेगा या इंक्रीज होगा? मतलब पहले 10/2 था तो आंसर आता था 5, अभी 10/10 हो गया, 10/ क्या हो गया, 2 का 1 हो गया, 2 का 1 हुआ ना, तो 10/1 हो गया, तो आंसर क्या आएगा, 10. मतलब ईएमएफ क्या होगा, बढ़ेगा. यू गॉट माय पॉइंट? या इट विल इंक्रीज सागर, राइट? परफेक्ट, समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूँ? परफेक्ट परफेक्ट. तो ये सारी चीजें ये महान साइंटिस्ट ने उस समय पे क्या किया था, इन्वेंट किया था, तो उनको ये सारी चीजें पता चल गई.
और इसका इस्तेमाल करने लगे लोग मतलब इन्होंने शुरुआत किया रहेगा, तो फिर इसका इस्तेमाल करके हमने मोटर्स बनाया, जनरेटर बनाया और ट्रांसफॉर्मर बनाया, तो ये सारी चीजों के पीछे ये लॉ का क्या है, बहुत बड़ा योगदान है। ओके सो आगे बढ़ते हैं, ये पॉइंट यहाँ तक क्लियर हुआ सबको, ये फॉर्मूला लिखा आपने, ये तीनों फॉर्मूला लिखना है, E इज इक्वल टू डी फाई बाई डी टी, E इज इक्वल टू चेंज इन फाई अपॉन टाइम और E इज इक्वल टू फाइनल फ्लक्स माइनस इनिशियल फ्लक्स अपॉन टाइम। ये तीनों लिखो एक बार जल्दी जल्दी और टाइप यस इन द चैट बॉक्स। परफेक्ट। सो नाउ एज वी सीन हियर कि वी हैव चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड, वी हैव चेंज इन ईएमएफ, वी हैव चेंज इन टाइम, तो ये सारी चीजें जब होती है तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपके अदर पैरामीटर्स भी सेम तरीके से बिहेव करेंगे। सो लाइक दिस, ओके, नाउ वी आर गोइंग टू सी द लेंजेस लॉ। लेंजेस लॉ इज सिमिलर टू योर एज राइट नाउ बेसिकली। इसको अगर एग्जांपल लेते हैं हम, तो कभी कभी क्या होता है, आपके पेरेंट्स आपको कुछ चीजें सिखाते हैं और जब आप वो चीजें सीख जाते हैं या आपको वो चीजें करना आता है, तो आप कुछ समय के लिए आपके लाइफ में आप क्या करते हैं, आपके पेरेंट्स को ही रिटर्न वो चीजें समझाने लगते हैं। ऐसा होता है कभी कभी, हैव यू एवर एक्सपीरियंस दैट? सो ये जो फेनोमेना है वो ये लेंजेस लॉ की तरह है। कैसे वो देखते हैं, द इंड्यूस्ड बी फील्ड, बी मतलब मैग्नेटिक फील्ड इन अ लूप ऑफ वायर, कॉइल के अंदर जो भी मैग्नेटिक फील्ड में जो इंड्यूस होता है, दैट विल अपोज द चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स थ्रू द लूप। नाउ व्हाट हैपन, हमें पता है कि मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से प्रोड्यूस हुआ है, ये मैग्नेट की वजह से, राइट? मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ है मैग्नेटिक, ये पर्टिकुलर रोटेशन की वजह से, राइट? और कॉइल के अंदर क्या होता है, कॉइल में ईएमएफ प्रोड्यूस होता है, एंड बिकॉज ऑफ दिस ईएमएफ द करंट स्टार्ट्स फ्लोइंग थ्रू इट। अभी जो करंट फ्लो होता है ये कॉइल के अंदर, ये करंट एक मैग्नेटिक फील्ड और बनाता है, एंड वो मैग्नेटिक फील्ड जो बना है इस कॉइल के अंदर, उसका मतलब हु इज द इनिशिएटर ऑफ दैट इन मैग्नेटिक फील्ड, डेफिनेटली दिस मैग्नेटिक फील्ड, बराबर? ये मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ही ये बना है ना, इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड, यस और नो? यस सर। तो ये मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, ये मैग्नेटिक फील्ड को ही अपोज करता है, आर यू विद मी? यस सर। मतलब अगर ये मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ बोलेगा तो ये इसको अपोजिट बोलेगा, ये अगर उसने साउथ बोला तो ये उसको अपोजिट बोलेगा, मतलब इसका डायरेक्शन अगर राइट साइड में है तो इसका डायरेक्शन लेफ्ट साइड में रहेगा, इट विल अपोज। ये समझ में आया आपको? ये है आपका मैग्नेटिक फील्ड में होने वाला चेंज बिकॉज ऑफ द लेंजेस लॉ। अभी देखो ये क्या है, नॉर्थ पोल के तरफ कॉइल के तरफ आ रहा है, तो ये कॉइल का मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रहा है, उसको वापस धकेल रहा है। अभी यहाँ पे मूवमेंट क्या हो रहा है, वो नॉर्थ पोल दूर जा रहा है, ओके? तो ये भी दूर जा रहा है, ये समझ में आया? दोनों का डायरेक्शन अभी क्या है, अपोजिट है। सो इफ यू ट्राई टू इंक्रीज द फ्लक्स थ्रू द लूप, द इंड्यूस्ड फील्ड विल अपोज इट्स इंक्रीज। मतलब अगर इस पर्टिकुलर मैग्नेटिक फील्ड में, तो क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड का इंक्रीमेंट होगा, और ये जो आपका इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है वो उसे क्या करेगा, इंक्रीज होने से रोकेगा। सेम थिंग विद यहाँ पर है, आप इस मैग्नेटिक फील्ड को दूर लेके जा रहे हो, दूर लेके जाना मतलब क्या, यू आर डिक्रीजिंग द मैग्नेटिक फील्ड, बट दिस फील्ड विल ट्राई टू स्टॉप दैट डिक्रीज। वो दूसरा मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगा, वहां पे क्रिएट करेगा, इट मींस इट विल क्रिएट द चेंज इन दिस पर्टिकुलर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। ओके, तो जस्ट ड्रॉ दिस टू डायग्राम्स एंड द लॉ रिटन देयर इन द स्लाइड। आई विल गिव यू 1 मिनट टू डू दैट। When you're done, just unmute yourself and type yes. Okay, perfect. आगे बढ़ते हैं. So you got the concept about the Lenz's law. It's very simple that the magnetic field which is induced will oppose the change in magnetic flux which is actually created it. Okay, so moving ahead. Okay, so now next point we are going to see, that is dynamically and statically induced EMF. Now what do you mean by this? So first of all, we will classify जो electromagnetic induction हम अभी पढ़ रहे हैं, वो electromagnetic induction की वजह से जो EMF produce होता है, उसके क्या-क्या types हैं? Okay? So these are the types. First is induced EMF itself, induced EMF. उसके types देखते हैं. First is dynamically induced EMF and second is statically induced EMF. Statically induced EMF के दो type होते हैं. एक होता है self induced EMF और दूसरा होता है म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ। डायनामिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ का मतलब ये होता है कि यहाँ पर आपके मैग्नेटिक फील्ड और आपका कॉइल, व्हाट इज द वर्ड, मैग्नेटिक फील्ड एंड आपका कॉइल, इन दोनों के बीच में
मैकेनिकल मूवमेंट होता है इन दोनों के बीच में, मैकेनिकल मूवमेंट हम एक्सपीरियंस करते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं कि ये जो आपका मैकेनिकल मूवमेंट की वजह से ये ईएमएफ जो है वो क्या होता है, प्रोड्यूस होता है. यू गॉट द पॉइंट अबाउट द डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ. नाउ स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ इज लाइक यू ऑलरेडी हैव अ मैग्नेटिक फील्ड व्हिच इज स्टेशनरी व्हिच इज नॉट मूविंग मैकेनिकली एंड दैट फील्ड इज क्रिएटिंग एन ईएमएफ. और वो ईएमएफ इस तरह से प्रोड्यूस होता है जहां पर मैकेनिकल मूवमेंट का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, या फिर वो मैकेनिकल मूवमेंट जो है वो वहां पर होता नहीं है. सो आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर टू यू. राइट नाउ व्हाट डू यू मीन बाय सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ एंड म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ. तो ये होते हैं इफेक्ट आपके स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ के, जहां पे स्टेशनरी है कॉइल, स्टेशनरी है मैग्नेटिक फील्ड, सिर्फ करंट का डायरेक्शन चेंज हो रहा है, वहां पर आपको ये जो स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो आपको वहां पर मिलेगा, एंड इंड्यूस्ड ईएमएफ भी वहां पर आपको मिलेगा, सेल्फ इंड्यूस्ड एंड म्यूचुअली इंड्यूस्ड. तो आई होप ये पॉइंट्स आपने लिखे होंगे. जस्ट राइट डाउन दिस पॉइंट्स एज अ क्लासिफिकेशन ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ. राइट देन व्हेन यू डन राइटिंग आई गिव यू सम 30 सेकंड फॉर यू टू राइट दिस डाउन. इट्स वेरी इजी टू अंडरस्टैंड. Now, once you done it, just type done in the chat box. Perfect. दो तीन words ही लिखना है, important है. आगे बढ़ते हैं. Now, what do you mean by dynamically induced EMF? As I said, it has a mechanical movement. So, in dynamically induced EMF, magnetic field जो होता है वो steady होता है और वो time invariant होता है. मतलब क्या, इसके साथ कोई time involved नहीं है. Magnetic field है जैसे है वैसे ही वैसा है. मैग्नेटिक मैग्नेट्स रखा है आपने अगर किसी टेबल पे, तो मैग्नेट वैसे के वैसे रहेंगे, वो उनकी जगह बदलेंगे नहीं, स्टेडी रहेंगे. और जो सेट ऑफ कंडक्टर्स है, मतलब आपके कॉइल्स है, वो अपना जगह जो है, वो जो अपना मूवमेंट है वो करेंगे. तो ये होता है डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ. कब होता है, कैसे होता है, लेट्स सी. दिस इज द ईएमएफ इंड्यूस्ड इन अ सेट ऑफ कंडक्टर्स व्हेन दे आर बीइंग मूव्ड इन स्टेडी मैग्नेटिक फील्ड. जब कंडक्टर को मूव करेंगे तो ये टाइप का ईएमएफ जो है वो प्रोड्यूस होगा. नाउ इसको अगर एग्जांपल के तौर पे देखेंगे तो ये जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो किस तरह से होगा, तो जो जिस तरह से डीसी जनरेटर में ईएमएफ इंड्यूस होता है उसके जैसा आपका जो ईएमएफ है, उसके जैसा मतलब उसके वेवफॉर्म जैसा. बेसिकली वेवफॉर्म जो हमने देखा था पहले ये स्लाइड में, दिस इज अ वेवफॉर्म, कैन यू सी द वेवफॉर्म हियर. तो ये वेवफॉर्म की तरह आपका जो ईएमएफ है, इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो यहाँ पर डायनेमिकली ईएमएफ प्रोड्यूस होगा. सो आई होप ये पॉइंट क्लियर है सबको. तो यहाँ पे ये दो पॉइंट्स और ये फर्स्ट सेंटेंस, ये इतना आपको आपके नोटबुक में लिखना है. ओके, राइट इट डाउन फास्ट एंड व्हेन डन जस्ट टाइप डन और अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल डन. ये लिखना जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है. सो वी विल नॉट वेस्ट टाइम बाय गिविंग यू सम इनफाइनाइट टाइम टू राइट इट डाउन. तो जल्दी जल्दी लिखना है, लिखने के बाद तुरंत बोलना है सर हो गया करके. डन सर. परफेक्ट परफेक्ट. ओके, मूविंग अहेड विद दिस. सो नाउ एज यू सी, ये पर्टिकुलर मूवमेंट जो है कंडक्टर का आपके स्टेशनरी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर वो कैसे होता है वो अभी हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं. हियर यू कैन सी दैट अ हॉर्स शू मैग्नेट इज प्लेस्ड स्टेशनरी एंड यू हैव अ कॉइल इनसाइड द मैग्नेट. कैन यू सी दैट? परफेक्ट. सो दिस इज द डायरेक्शन ऑफ रोटेशन. इस तरह से आपका क्या है, जो कॉइल है वो क्लॉक वाइज जो है वो रोटेट करेगा, एंड दैट कंडक्टर्स आर कनेक्टेड टू दिस पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन. ये जो यहाँ पे वायरिंग का कॉम्बिनेशन किया है इससे वो कनेक्टेड है. दिस इज द एग्जांपल ऑफ डायनामिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ. ओके, सो वोल्टेज विच इज इंड्यूस्ड इन द कंडक्टर ड्यू टू द रिलेटिव मोशन ऑफ द कंडक्टर एंड द मैग्नेटिक फील्ड. मैग्नेटिक फील्ड स्टेशनरी है और आपका कंडक्टर जो है वो रोटेटिंग है. तो अभी आपके माइंड में एक सवाल आएगा, शायद मेरे भी माइंड में ये सवाल आया था व्हेन आई वाज लाइक यू स्टूडेंट. तो द सवाल ये है कि अगर हमने ये जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन है ये कॉइल का, ये अंदर का जो कॉइल है वो घूम रहा है बराबर, उसके साथ साथ अगर हमने ये मैग्नेट को भी घुमाया, ओके, हमने वो मैग्नेट को भी घुमाया और हमारे कॉइल को भी घुमाया सेम स्पीड से, तो क्या ईएमएफ इंड्यूस होगा क्या? टाइप यस और नो इन द चैट बॉक्स. आपको जो लगता है वो टाइप करो. आपको सवाल समझा क्या? पहले सवाल समझ में आया? अभी क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो स्टेशनरी है और कॉइल जो है वो घूम रहा है. ओके, अभी मैं क्या बोल रहा हूँ कि कॉइल के साथ हम मैग्नेट को भी अगर घुमाएंगे सेम डायरेक्शन, कैन यू प्लीज रिपीट, रिपीट ही कर रहा हूँ.
Is it audible? Hello. Okay. So in this case, the coil is moving clockwise, बराबर? ये स्पिंडल है उसका, मतलब शाफ्ट है, शाफ्ट पे वो घूम रहा है, घूम रही है कॉइल वो, और वो कॉइल जैसे जैसे घूम रही है वैसे अगर हमने इस मैग्नेट को भी घुमाया तो क्या ईएमएफ प्रोड्यूस होगा? टाइप योर आंसर यस इन नो फॉर्मेट. सबको नो लगता है, परफेक्ट. यस, बिकॉज अगर वो मैग्नेट और आपका कॉइल दोनों एक साथ घूम रहा है, इसका मतलब इन दोनों के बीच में कुछ भी रिलेटिव मोशन नहीं है. ओके, रिलेटिव मोशन का मतलब क्या है? ट्रेन जा रही है और आप प्लेटफॉर्म पे खड़े हो, आपकी कार आगे जा रही है, पेड़ वो जमीन पे खड़ा है. अगर आप पेड़ को ट्रक पे डाल के अगर लेके जा रहे हो तो वो आपका रिलेटिव मोशन नहीं होगा. परफेक्ट, परफेक्ट. ओके, सो आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया. थैंक यू फॉर लेटिंग मी नो. सो नाउ यहाँ पर ये जो है E इज इक्वल टू बी एल वी साइन थीटा, इसको आपको एक बार आपके नोटबुक में लिख लेना है. B फॉर योर फ्लक्स डेंसिटी, L फॉर द लेंथ ऑफ द कंडक्टर, एंड V इज द अमाउंट ऑफ EMF वोल्ट्स पर लेंथ, एंड द साइन थीटा जो है वो आपको क्या करना है, इसका एंगल फाइंड करना है. सो इसकी वजह से आपको जो आपका EMF है, एंड ये जो आपका पर्टिकुलर ये आपके पूरे अरेंजमेंट की वजह से जो आपको EMF मिलने वाला है वो यहाँ पर आपको मिलेगा. आगे बढ़ते हैं. डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ आपको पता चल गया क्या है एग्जैक्टली. अभी है हमारा सेल्फ और स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ. तो स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ में क्या होता है, देयर इज नो एनी फिजिकल मोशन ऑफ अ कंडक्टर, बट ड्यू टू द फ्लक्स एंड फ्लक्स लिंक विद द कॉइल इज चेंज, सो द ईएमएफ इज इंड्यूस्ड इन द कॉइल. द ईएमएफ इज कॉल्ड एज स्टैटिकली इंड्यूस्ड EMF. Now, what do you mean by this? Have you ever seen Agla station Kalyan in the train? How many of you seen last station Karjat? या ऐसे कुछ देखा है आपने ट्रेन में जब आप ट्रैवल करते हो तभी? Type yes in the chat box or just raise your hand. Perfect. तो वहां पर क्या होता है, वो पट्टी जो होता है वो ऐसे मूव होता है राइट साइड में या लेफ्ट साइड में. तो क्या वो एलईडी लैंप्स जो है, क्या वो एलईडी लैंप एक्चुअल अपने अपना पोजीशन चेंज करते हैं क्या? नहीं करते, बराबर. बट उसमें से कौन सा एलईडी लैंप कब ग्लो होना है ये उस प्रोग्राम में दिया हुआ रहता है कि अभी फॉर फर्स्ट 1 मिली सेकेंड फर्स्ट एलईडी ग्लो होगा, फिर सेकेंड मिली सेकेंड पे दूसरा, फिर तीसरा, ऐसे करके वो आपका अगला स्टेशन क्या होता है आगे आगे चला जाता है वो स्क्रीन पे, राइट. सो same thing can be happen with the magnetic field. So magnetic field को अगर हमने इस तरह से change किया, magnetic flux linkage को अगर हमने इस तरह से change किया, तो हमारे coil में क्या होगा, induced EMF होना possible है. Are you with me? Okay. और ये कभी हो सकता है जब वो coil के अंदर या coil के साथ experience होने वाले magnetic field जो एक electromagnet से बनी है, I am repeating my words, coil के साथ link किया गया magnetic field जो electromagnet की वजह से बना है, और उस electromagnet को दिया हुआ जो supply है वो supply आपके direction में अगर changes लाता है, मतलब क्या direction में changes, मतलब क्या वो पहला north pole रहेगा तो वो साउथ पोल बनेगा, अगर वो पहला साउथ पोल है तो वो नॉर्थ पोल बनेगा. देन दैट पर्टिकुलर टाइम, दैट पर्टिकुलर मोमेंट, दैट मैग्नेटिक फील्ड इज चेंजिंग इट्स पोजीशन विदाउट चेंजिंग द फिजिकल पोजीशन. आर यू ऑल एग्री विथ मी? जस्ट रेज योर हैंड इफ यू गॉट द कंसेप्ट. फिजिकली वो 180 डिग्री चेंज नहीं हो रहा है, बट मैग्नेटिकली वो चेंज हो रहा है. ओके, सो उसे कहते हैं हमारा स्टैटिकली इंड्यूस्ड EMF. अब यहाँ पे दो चीजें आती है. एक मतलब ये जो मूवमेंट चेंज होने वाला है वो हम सेल्फ इंड्यूस, मतलब जो कॉइल है वो कॉइल के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड बना है उसकी वजह से भी वो कॉइल पे क्या होगा, EMF इंड्यूस होगा, तो उसे हम कहेंगे सेल्फ इंड्यूस्ड EMF. और जो दूसरा है वो हम कहेंगे व्हाट, दूसरा कॉइल है वहां पे, दो कॉइल्स है, एक कॉइल और दूसरा कॉइल, तो ये कॉइल की वजह से अगर ये कॉइल में इंड्यूस्ड EMF होता है तो उसे हम कहेंगे म्यूचुअली इंड्यूस्ड EMF. अगर आपको लगता है कि एग्जाम नजदीक आ रही है और हमें पढ़ाई करना चाहिए, तो आप पढ़ाई करते हो और आप खुद बुक्स लेके पढ़ाई करने बैठ जाते हो. ओके, तो ये हो गया आपका सेल्फ इंडक्टेंस. आपको सेल्फ लगा कि नहीं, हाँ यस हमें ये पढ़ाई करना चाहिए, बट आपको पता नहीं एग्जाम कब है और आपका दोस्त आके आपको बताता है कि भाई कल एग्जाम है, रात को पढ़ाई करना शुरू करते हैं, मेरे पास ये बुक्स है और मुझे सिलेबस पता है, तो ये शायद वो भी पता नहीं रहेगा, तो उसे कहेंगे म्यूचुअली इंड्यूस्ड
EMF. I hope this point is clear to you. हुआ है आपके साथ ऐसा कभी? सेल्फ इंडेक्स इंडक्शन वाले कितने हैं और म्यूचुअल इंडक्शन वाले कितने हैं जरा बताओ मुझे चैट बॉक्स में। खुद होके पढ़ने वाले कौन कौन है और कोई दोस्त का कोई सर का सहारा लगता है ऐसे कौन कौन है बताओ जरा मुझे। म्यूचुअल वाले कौन है सेल्फ वाले कौन कौन है। Now, if we talk about this self inductance, or self induced EMF की अगर बात करेंगे तो अच्छा म्यूचुअल वाला कोई नहीं है सब सेल्फ वाले हैं रियली ओके गुड आगे बढ़ते हैं। तो ये सेल्फ इंडक्टेंस के बारे में जब हम बात करेंगे तो इसमें कुछ न्यूमेरिकल्स भी हमें करना जरूरी है न्यूमेरिकल समझना जरूरी है। सो आगे बढ़ते हैं what you are seeing right now. इसका डेफिनेशन आपने लिख के लिया क्या? तो जस्ट राइट डाउन द डेफिनेशन ऑफ स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ जो भी आपको टेक्स्ट दिख रहा है आपके स्क्रीन पे उसे लिख लीजिए। When you done, just write done in the chat box. I give you 1 minute to write it down. It's very simple to understand. I guess you have understood that, but writing भी important है तो इसको एक बार लिख लीजिए आपके नोटबुक। Done. हो गया डन ओके ओके परफेक्ट आगे बढ़ते हैं। सो स्टैटिकली इंड्यूस ईएमएफ के दो टाइप्स हमें पता चले। नाउ वी विल सी सेल्फ इंडक्टेंस और सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ एंड सेल्फ इंडक्टेंस ये क्या है। सो इफ यू टॉक अबाउट द इंड्यूस्ड ईएमएफ व्हेन द कॉइल इज प्रोपोर्शनल टू द रेट ऑफ चेंज ऑफ द मैग्नेटिक फ्लक्स पासिंग थ्रू इट ड्यू टू इट्स ओन करंट। तो ये वर्ड इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। एम आई ऑडिबल टू यू? यस सर। परफेक्ट परफेक्ट। सो इफ द induced EMF in the coil is proportional to the rate of change of magnetic flux passing through it. मतलब magnetic flux जो pass हो रहा है वो coil के coil से वो flux आपके same current से मतलब जिस current की वजह से आपका वो coil के अंदर जो current flow हो रहा है वो current की वजह से जो magnetic field बना है उसकी वजह से ही अगर वहाँ पे EMF induced हो रहा है तो उससे हम कहेंगे सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ। ये पॉइंट समझ में आया आपको एवरीवन? यस सर। परफेक्ट। सेकंड है द इंड्यूस्ड ईएमएफ व्हिच इज प्रोपोर्शनल टू द रेट ऑफ चेंज ऑफ करंट थ्रू द कॉइल इज प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट। लाइक वी हैव टू आइडेंटिफाई कि वो जो करंट है वो करंट में से कितना अमाउंट ऑफ करंट आपके मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करने के लिए यूज किया गया है। ओके एंड दैट इंड्यूस्ड ईएमएफ कैन चेंज the value of that magnetic field which is dependent on the current. Okay, dependent का मतलब क्या है कि अगर वो current की value change होती है तो magnetic field की value change होती है. Is that clear? Okay. Now वो जो proportionality constant है कि कौन से proportion में वो change हो रहा है तो उसे कहते हैं self inductor. So E1 is equal to minus L di by dt. E1 is equal to माइनस एल डी आई बाई डी टी। अभी यहाँ पे माइनस क्यों आया? बिकॉज ऑफ द लेंजेस लॉ एंड दैट अमाउंट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड विच इज क्रिएटेड बाय द सेल्फ इंडक्टेंस इज गोइंग टू क्रिएट एन अपोजिशन टू इट्स कॉज। मतलब उसका जो वजह है जिसकी वजह से वो बना है उससे ही वो क्या करने वाला है अपोज करने वाला है। तो अगर वहां पर 5 वोल्ट भी इंड्यूस होता है तो वो 5 वोल्ट जिस 5 वोल्ट की वजह से वो करंट फ्लो हो रहा था वो 5 वोल्ट के अपोजिट डायरेक्शन में ये ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। तो अगर आप एक अच्छे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है या अगर आप एक अच्छे इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर है तो आपको सेल्फ इंडक्टेंस का वैल्यू क्या रखना चाहिए? हेलो सवाल पूछा मैंने, लो रखना चाहिए सागर। परफेक्ट, यस दैट इज व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग फ्रॉम यू। क्योंकि जितना इसका वैल्यू बनेगा बढ़ेगा वो आपका जो मेन कॉज है उसको ही कम करते जाएगा। ठीक है, तो नेगेटिव साइन इज यूज्ड टू इंडिकेट दैट ईएमएफ इज अपोजिंग द कॉज प्रोड्यूसिंग इट। ओके, इसका एक और एग्जांपल देखते हैं, इसका एक इफेक्ट देखते हैं। सेल्फ इंडक्टेंस की वजह से जो बना हुआ सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ है उसका ये फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला आपको आपके नोटबुक में लिख के लेना है। राइट इट डाउन। ये लिखोगे मेरे ख्याल से ये लिख लो। ठीक है, व्हेन डन टाइप डन इन द चैट बॉक्स और जस्ट रेज योर हैंड। गो अहेड। परफेक्ट, ओके डन एवरीवन डन। यू विल गेट दिस प्रेजेंटेशन इन द गूगल क्लासरूम। सो अगर किसी का रह गया है तो बाद में लिख सकता है अगर आपका सेल्फ इंडक्टेंस काफी कम है ज्यादा है जो भी है। ठीक है, मतलब आप लिखोगे तो भी बाद में रखना, अदरवाइज अभी टाइम मिला है तो उसमें लिख लेना। Okay, आगे बढ़ते हैं। नाउ वी आर गोइंग टू सी द म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ। सेल्फ तो पता चल गया, अभी म्यूचुअली देखना है। अभी म्यूचुअल में क्या होता है, वी हैव टू कॉइल्स और वी हैव टू सोर्स ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एंड हाउ दे आर इंटरैक्टिंग विद ईच अदर, दैट इज व्हाट वी आर गोइंग टू सी।
Now, in the coil 1, is it coil 1 visible to you? And you have a coil 2 here, and a magnetic field is passing from coil 1 to coil 2. Now, in which case the magnetic field is created by with the help of coil 1. अगर coil 1 ने magnetic flux बनाया है, तो वो magnetic flux by default और you can see by the combination, जैसे यहाँ पे combination है, उसके according coil 2 के साथ भी link होने वाला है. जैसे वो coil 2 के साथ link होगा, वहाँ पर क्या होने वाला है? एक EMF जो है, वो induced होने वाला है. And that EMF is considered as mutually induced EMF. Okay, just read this sentence. If two coils of wire are placed near each other, a change of current in one coil will induce EMF E1 in the first coil and E2 in the second coil. तो जो E1 है वो किसकी वजह से बना? Self inductance की वजह से बना. And जो E2 है वो बना second coil की वजह से. Now induced EMF E2 जो है, it is proportional to the rate of change of magnetic flux which is passing through it and hence proportional to the rate of change of current in the first coil. कैसे relation लगाया? जो coil 2 में EMF induce होगा वो डिपेंड है आपके फैराडेज लॉ के अकॉर्डिंग आपके रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स पे. रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स कैसे बना? बाय अंडरस्टैंडिंग रेट ऑफ चेंज ऑफ करंट. ये समझ में आया क्या आपको? बिकॉज ऑफ द करंट विच इज फ्लोइंग थ्रू E1, यहाँ पे आपको करंट दिख रहा है, I1 करंट दिख रहा है. जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स इफ यू आर एबल टू सी द I1 करंट. तो I1 करंट जिस तरह से चेंज होगा, उस तरह से आपका मैग्नेटिक फील्ड जो है वो चेंज होगा. मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो गया तो यहाँ पर प्रोड्यूस होने वाला जो EMF है वो चेंज होगा. मतलब फर्स्ट E2 इज प्रोपोर्शनल टू F2 और phi 2 इज डिपेंडेंट ऑन द phi 1 एंड phi 1 इज डिपेंडेंट ऑन I1. तो ये लिंक आपको समझ में आया क्या? परफेक्ट. तो इसे कहते हैं म्यूचुअली इंड्यूस्ड EMF. तो अभी इसका एक और एग्जांपल देखते हैं कि हमारे पास एक बैटरी है, ये बैटरी में से करंट फ्लो हो रहा है ये कॉइल के थ्रू. बिकॉज ऑफ दिस करंट द मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूस्ड. नाउ द सेम मैग्नेटिक फील्ड इज एक्सपीरियंसिंग विद दिस F2 और phi 2 और N2, मतलब दूसरा आपका क्या है यहाँ पे कॉइल है, और वो कॉइल की वजह से गैल्वेनोमीटर में मूवमेंट जो है वो दिख रही है. इज दैट क्लियर? हेलो. यस सर. परफेक्ट परफेक्ट. ओके okay. आगे बढ़ते हैं फिर. अभी इसके जो न्यूमेरिकल्स है वो न्यूमेरिकल्स थोड़ा देखते हैं हम. न्यूमेरिकल्स में सबसे पहले आता है इफ वी टॉक अबाउट द फॉर्मूला, तो ये फॉर्मूला आप लिख लीजिए जहां पर आपके सेकेंड कॉइल में इंड्यूस्ड होने वाला EMF, सेकेंड कॉइल में इंड्यूस्ड होने वाला EMF आपके फर्स्ट कॉइल के करंट के ऊपर डिपेंड है. मतलब करंट अगर चेंज होता है तो वो आपका फर्स्ट कॉइल का चेंज होगा एंड उसके अकॉर्डिंग सेकेंड कॉइल का जो EMF है वो चेंज होगा. तो उसको बोलते हैं म्यूचुअली इंड्यूस्ड EMF. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने फॉर्मूला लिखा था E1 का. E1 इज इक्वल टू माइनस L, ऐसा ही था कुछ, राइट? माइनस L di/dt था, राइट? सो सेकेंड फॉर्मूला है आपका E2 इज इक्वल टू MdI1/dt. ओके एवरीवन, जस्ट राइट डाउन दिस फॉर्मूला in your notebook. Now here the proportionality constant will change because it is not related with the self induced EMF or self magnetic field. यहाँ पर अभी दो कॉइल का इफेक्ट आ रहा है, मतलब दोनों कॉइल का आपका करंट अलग हो सकता है. दोनों कॉइल का जो आपके वायर्स का कॉइल का नंबर है, नंबर ऑफ टर्न्स है, वो चेंज हो सकता है एंड इसकी वजह से आपको दोनों कॉइल्स का वैल्यू जो है वो डिफरेंट हो सकता है. आगे बढ़ते हैं. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एम. तो पहला वाला आपने लिखा E2 का फॉर्मूला लिखा आपने सबने, जस्ट अनम्यूट एंड टेल मी. यस सर. यस सर. परफेक्ट. ये दोनों फॉर्मूला लिखना काफी जरूरी है. नेक्स्ट वी हैव इज एम. एम के लिए वैल्यू निकाला हमने. अर्लियर एम वॉज यूज एज अ प्रोपोर्शनैलिटी कॉन्स्टेंट ओनली. नाउ वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी कॉन्स्टेंट. तो वो कैसे निकलेगा? N2 d phi 1 2 by d I 1. तो ये रेशियो निकाला हमने करंट के हिसाब से, जिस तरह से फ्लक्स चेंज हो रहा है वो रेट के अकॉर्डिंग. अगर हमने हमारे टोटल नंबर ऑफ टर्न्स को अगर मल्टीप्लाई किया तो हमें उसका एम का जो वैल्यू है, सेल्फ इंडक्टेंस के साथ साथ जो म्यूचुअल इंडक्टेंस है उसका जो वैल्यू है वो हमें एम मिलेगा. सो एम का हमें नया यूनिट क्या मिला है? एम इज इक्वल टू N2 pi 1 2 upon I1, और उसका यूनिट है हेनरी. सो हेनरी में अगर हमें वैल्यू मिलता है तो वी विल बी गेटिंग द म्यूचुअल इंडक्टेंस रिलेटेड विद द टू कॉइल्स. तो एक कॉइल के साथ साथ दूसरा कॉइल पे क्या इफेक्ट होता है, तो वो हम इस एम की वजह से, एम के वैल्यू की वजह से जान सकते हैं.
और इसका यूनिट जो होता है वो हेनरी होता है। तो अगर आपको न्यूमेरिकल में हेनरी करके कोई आया तो आपको उसको एक तो क्या दिया है वो पहले ढूंढना है, वेदर इट इज अ सेल्फ इंडक्टेंस का हेनरी, हेनरी इज अ यूनिट बेसिकली, या फिर म्यूचुअल इंडक्टेंस का यूनिट है वो देखना है। सो सेल्फ इंडक्टेंस L1 एंड L2 ये तो रहेंगे ही हमेशा, क्योंकि हर एक कॉइल का अपना खुद का सेल्फ इंडक्टेंस होता ही है, राइट। और जो सेकेंड है वो होता है म्यूचुअल इंडक्टेंस। अभी यहाँ पे आपको सोचना है कि जैसे कॉइल 1 कॉइल 2 को अफेक्ट करती है, उसी तरह से कॉइल 2 कॉइल 1 को भी अफेक्ट करती है। इट मींस जो हमारा म्यूचुअल इंडक्टेंस है वो ∅12 भी हो सकता है और ∅21 भी हो सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग हमें उसका जो फॉर्मूलाज है वो हमारे नोटबुक में लिख के लेना है। जस्ट राइट इट डाउन एंड टेल मी इफ यू आर डन। जस्ट अनम्यूट यूर सेल्फ एंड टेल डन इफ यू आर डन राइटिंग दिस फॉर्मूलाज। इसको आगे हम यूज करने वाले हैं, कैसे वो बताता हूँ, बट उसके लिए आपके पास वो लिखा हुआ चाहिए आपके नोटबुक। वी आर गोइंग टू सॉल्व वन न्यूमेरिकल ऑल्सो। डन एवरीवन, आगे बढ़ते हैं। नाउ दिस इज एन एग्जाम्पल, कॉइल 1 ऑफ अ पेयर ऑफ कपल्ड कॉइल्स। कपल्ड कॉइल मतलब क्या, दो कॉइल है हमारे पास, कंटिन्यूस करंट ऑफ 5 एम्पियर, कॉइल 1 में से 5 एम्पियर करंट पास हो रहा है। करस्पॉन्डिंग फ्लक्स ∅1 एंड ∅2 आर 0.6 मिली वेबर एंड 0.4 मिली वेबर रिस्पेक्टिवली। इफ द टर्न्स आर N1 एंड N2 दिया है, ओके, L1, L2, M एंड K हमें फाइंड करना है, ओके। सो हाउ वी आर गोइंग टू फाइंड इट आउट। सो 5-1-2 क्या है एंड 5-1 क्या है, उसका रेशियो हमें निकालना है। देन वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस। सेल्फ इंडक्टेंस का वैल्यू यहाँ से हम L1 एंड L2 से निकाल सकते हैं। N1 हमारे पास है, ∅1 हमारे पास है, I1 हमारे पास, ठीक है। कैन यू डू इट? फॉर्मूला दिया है, वैल्यूज पुट करना है, आंसर निकालना है। राइट इट डाउन इन योर नोटबुक। गो अहेड, राइट डाउन द न्यूमेरिकल फर्स्ट, देन वी हैव द फॉर्मूला, वी हैव द वैल्यूज एंड वी कैन गेट द आंसर। गो अहेड, वेरी सिंपल प्रोसेस। गो अहेड, इज इट विजिबल टू यू? नाउ यू कैन फर्स्ट राइट डाउन द गिवन डेटा। गिवन डेटा लिखना है आपको, यहाँ पर काफी शॉर्ट फॉर्म में दिया है बट स्टिल यू हैव टू राइट डाउन द गिवन डेटा। ओके, गिवन डेटा क्या है? ∅1 की वैल्यू है आपके 0.6 मिली वेबर, 512 की वैल्यू है 0.4 मिली वेबर, I1 इज योर 5 एम्पियर, N1 N2 दिया है, ओके। तो आई होप काफी आसान है, एक एक पॉइंट करके आपको लिखना है। सो इफ यू आर डन, जस्ट टाइप डन इन द चैट बॉक्स।